वेलकम टू माई चैनल इरफान गुरमानी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर खैरियत आफियत से हो। तो आज हमारा ट्रैक्टर आ गया है गंदम की कटाई के लिए, तो वहाँ चलकर मैंने सोचा आज का व्लॉग उसी पे बनाते हैं। तो रेपर मशीन के ज़रिए गंदम की कटाई होगी, वो भी दिखाता हूँ, ड्रोन की मदद से भी दिखाऊंगा। तो चलते हैं, आप लोगों को सीन दिखाता हूँ, आप लोग मेरे साथ रहिए, ठीक है? आओ मेरे साथ। यहाँ पे जी देख सकते हैं ये हमारा रकबा है। तो उस साइड वाला जो रकबा है वो हम बड़ी मशीन लगाएंगे। तो ये वाला जो रकबा है, क्योंकि हमारे मवेशी वगैरह है ना थोड़े बहुत, तो उनके लिए फिर भूसे की ज़रूरत होती है। तो फिर ये जो रकबा है ना 8-10 कुम्हां के करीब है। तो ये जो रकबा है ये हम रेपर मशीन से कटाई करते हैं, फिर थ्रेशर वगैरह लगेगी, भूसा भी बनेगा, फिर दाने भी निकलेंगे जितने भी होंगे। उस साइड पे सिर्फ भूसा नहीं बनता, सिर्फ दाने अनाज जो है गंदम का वो सिर्फ इकट्ठा किया जाता है। वो बड़ी मशीन आएगी कंपाइन, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। मगर उससे पहले ये मैं आप लोगों को दिखा दूँ, ये देखें गठले कैसे बना रहे हैं। ये पूरी लेबर आई हुई है, मज़दूर। तो ये एक ट्रैक्टर लगा हुआ है, तो देखते हैं जाके ये कैसे गठले बना रहे हैं, और ट्रैक्टर जो रेपर मशीन है वो कैसे काट रही है, जो चल कर देखते हैं, ठीक है? माशाल्लाह कितनी तरतीब के साथ गंदम गिरती जा रही है साइड पे। ये फिर मज़दूर लोग हैं, ये उठा उठा के फिर गठले बना रहे हैं। वेरी नाइस, वाह, अमेजिंग। इस साइड पे ये देखें, ये सारे एक तरतीब के साथ जो रेपर मशीन है गंदम को फेंकती जा रही है। तो ये फिर उठा उठा कर गठले बना रहे हैं। फिर कुछ दिनों तक थ्रेशर मशीन आएगी, फिर उसके अंदर डालेंगे, भौसा भी बनेगा, गंदम का अनाज भी आएगा। तो बोरियां भरेंगी इधर बेटा, बोरियां। वो ये दरख्तों के आगे वाली गंदम है, वहाँ पे रेपर मशीन आएगी आज या कल, वो भी सीन दिखाएंगे आप लोगों को। तो कैसा लग रहा है आप लोगों को सीन? माशाल्लाह। तो पहले ज़माने में कितनी मुश्किलात पेश होती थी, लोगों के पास इतनी फैसिलिटीज़, इतनी मशीनरी होती नहीं थी। थोड़ी थोड़ी ज़मीनें काश्त करते थे, बैलों से जो हाल मारते थे ज़मीनों में। तो बस थोड़ी थोड़ी ज़मीनें होती थी। आजकल तो माशाल्लाह कितने कितने रकबे आबाद हो गए हैं, बड़ी बड़ी मशीनें आ गई हैं। अमेजिंग माहौल बन गया है।